हेलो एवरीवन, वेलकम टू अनदर न्यू वीडियो। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप वीवो के किसी भी फ़ोन में या फिर वीवो Y21 में साउंड प्रॉब्लम को किस तरह से फिक्स कर सकते हैं। तो अगर आप साउंड प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं कि आपके मोबाइल में वॉल्यूम का प्रॉब्लम है या फिर लो वॉल्यूम इशू है या फिर आपको साउंड सुनाई नहीं देता कॉल के टाइम पे या फिर किसी भी और टाइम पे, तो आपने जस्ट सिंपली इस वीडियो का फॉलो करना है और जो जो मैं बता रहा हूँ वैसे वैसे आप ऑल स्टेप्स को फॉलो करते जाइए। आपका साउंड प्रॉब्लम जो है ठीक हो जाएगा। सबसे पहले जस्ट आपने सेटिंग्स में चले जाना है। तो यहाँ पे जस्ट सेटिंग्स के ऑप्शन पे प्रेस करें और सेटिंग्स के ऑप्शन में हमारे पास साउंड का ऑप्शन है। तो सिंपली जस्ट साउंड के ऑप्शन पे टैप कर दें और यहाँ पे देखें कि आपका साउंड म्यूट तो नहीं है, और अगर वॉल्यूम लो है मीडिया का या कॉल्स वगैरह का तो आप उसका फुल कर सकते हैं। उसके बाद आपने सिंपली सॉफ्टवेयर अपडेट में चेक करना है कि आपका जो सॉफ्टवेयर है वो लेटेस्ट वर्जन पे अपडेटेड है, क्या कोई ऐसी अपडेट तो नहीं आई हुई जो आपने अपडेट नहीं किया हुआ। और इसके बाद आपने बैक आ जाना है और यहाँ पे आपने सिंपली सिस्टम सेटिंग्स को ना रीसेट करना है। इसमें यह है कि आपका डाटा वगैरह डिलीट नहीं होगा, मगर आपकी जो है ना सिस्टम सेटिंग जो है वो डिफ़ॉल्ट पे आ जाएगी, जैसे कि मतलब नए मोबाइल की होती है। तो होप्स हो कि ये सब करने के बाद आपका जो ये साउंड प्रॉब्लम है फिक्स हो जाएगा। और अगर तब भी फिक्स नहीं होता फिर शायद आपके कोई स्पीकर का प्रॉब्लम होगा या फिर हार्डवेयर का इशू होगा। तो दोस्तों, इसी के साथ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।